अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार सी यूनिक सी डिफरेंट सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि 30 मिनट में बन के तैयार हो जाएगी। तो बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी बनेगी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसको आप बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं, स्कूल लंच में दे सकते हैं, ऑफिस लंच में दे सकते हैं और शाम की चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। हर टाइम में ये बहुत मज़े की और परफेक्ट लगती है। और अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक चिकन ब्रेस्ट पीस लिया है और उसको इस तरह से हम क्यूब्स में काट लेंगे। और ये इतनी मज़े की बनती है कि अगर आपने एक दफ़ा बना लिया तो आपके घर वाले डेली आपसे डिमांड करेंगे कि इसको बनाया जाए, क्योंकि बहुत मज़े की बनती है और बनाना भी इसको बहुत आसान है। तो सारे हमने क्यूब्स काट लिए हैं और अब हम इसको एक फ्राइंग पैन में डालेंगे। और इसके साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ 6 खाने के चम्मच दही। अब मैं यहाँ पे 1 खाने का चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ और इसके साथ ही 1 खाने का चम्मच नींबू का रस डाल रही हूँ। अगर नहीं है तो आप इसकी जगह सिरका डाल लीजिए। और मसाले यहाँ पे मैंने थोड़े से लिए हैं, घर पे मौजूद होंगे आपके। आधा चाय का चम्मच भुना कुटा सूखा धनिया, आधा चाय का चम्मच नमक, आधा चाय का चम्मच भुना कुटा ज़ीरा और आधा चाय का चम्मच पिसी कश्मीरी लाल मिर्च। नहीं है तो थोड़ी सी पिसी लाल मिर्च डाल लीजिए। और आधा चाय का चम्मच कुटी लाल मिर्च, 1 चाय का चम्मच चाट मसाला। ये सारे मसाले हम इसमें डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। बहुत ही यूनिक सी डिफरेंट सी रेसिपी है, बहुत मज़े की बनती है। टाइम है तो मैरिनेट कर लें 10 मिनट 15 मिनट, वरना आप इसको फ़ौरन भी बना सकते हैं। अब इसको मैंने चूल्हे पे रख दिया है, चूल्हा ऑन कर देंगे और 1 मिनट तेज़ आंच करेंगे। जैसे ही इस तरह से इसमें बॉयल आएगा और हम इसको कवर करके बिल्कुल हल्की आंच पे 10 से 15 मिनट के लिए पका लेंगे। बीच बीच में चेक कर लीजिएगा कि चिकन जले नहीं या नीचे लगे नहीं। तो 10 से 15 मिनट में लो फ्लेम पे चिकन जो है बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो जाएगी, क्योंकि बोनलेस चिकन है, बहुत जल्दी गल जाती है 10 मिनट में। नहीं तो 15 मिनट में तो पक के तैयार हो ही जाएगी। अगर इसमें पानी बचे तो आप इसको तेज़ आंच पे ड्राई कर लीजिएगा, अगर नहीं बचे तो बस ठीक है, तैयार है। अब हम इसमें 1 खाने का चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे और फिर सिर्फ इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और इसका चूल्हा बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे 1.5 कप मैदा लिया है, ऑल पर्पज़ फ्लावर 1 कप डाला, उसके बाद आधा कप डाला तो 1.5 कप मैदा हो गया। और अब मैं यहाँ पे 1.5 चाय का चम्मच बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। तो ये मेरा स्पून जो है वो 1.5 चाय के चम्मच का मेजरिंग स्पून है, 7.5 ml है। तो ये 1.5 चाय का चम्मच बेकिंग पाउडर है। और अब मैं इसमें आधा चाय का चम्मच बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। अब हम इसको छान लेंगे। 1 खाने का चम्मच पिसी चीनी पाउडर शुगर और आधा चाय का चम्मच नमक, 1/4 चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा चाय के चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैं इसमें ऑरिगेनो लीव्स डाल रही हूँ। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, नहीं है तो इसके बगैर भी अच्छा बन जाएगा। आप इसकी जगह हरा धनिया बारीक चॉप करके डाल दीजिएगा। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैं यहाँ पे 2 अंडे ले रही हूँ। तो अंडे आपने रूम टेम्परेचर पे लेने हैं, फ्रिज के रखे हुए अंडे नहीं लेने हैं। बाहर जो रखे हुए हों अंडे वो इस्तेमाल कीजिएगा, ठंडे अंडे इस्तेमाल नहीं करने हैं। इनको अच्छी तरह से फेंट लेंगे और उसके बाद मैं इसमें 1/3 कप कुकिंग ऑयल डाल रही हूँ और 1 कप दूध डाल रही हूँ। दूध भी आपने रूम टेम्परेचर का लेना है, फ्रिज का रखा हुआ ठंडा दूध नहीं लेना है। अब जो हमने मैदे में चीज़ें डाल के रखी थी, मिक्स करके रखा था, वो हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएं और मिक्स करते जाएं। इसमें गुठलियाँ या लम्स नहीं बचने चाहिए। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो इस तरह से सारा इसमें डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैं इसमें 1 खाने का चम्मच सिरका डाल रही हूँ, जिससे ये बहुत ही इसका टेक्सचर सॉफ्ट बनेगा। तो इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब मैंने चिकन को 2 हिस्सों में डिवाइड कर लिया है, आधी फ्राइंग पैन में और आधी इस तरह से एक केक टिन में डाल ली है और दोनों के नीचे अच्छी तरह से ऑयलिंग कर ली है। उस पैन को मैंने वॉश नहीं किया है, इसी तरह उसमें चिकन रख दी है जिसमें मैंने चिकन को पकाया था। आधा बैटर इसमें डालूंगी और आधा बैटर जो मैंने केक टिन में चिकन डाली है उसमें डालूंगी। उसको मैं अवन में बनाऊंगी और इसको मैंने चूल्हे पर रख दिया है। फ्राइंग पैन को हल्की आँच पे बिल्कुल 15 से 20 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे हमने इसको कवर करके पकाया है। तो स्टिक इस तरह से ड्राई आनी चाहिए,
15 मिनट में हो जाएगा। अगर गीली आए तो आप 5 मिनट मज़ीद पका लें। उसके बाद ठंडा करने के बाद इस तरह से हम इसको निकाल लेंगे। और जो मैंने ओवन में बनाया है उसको प्री हीटेड ओवन में 180 डिग्री सेल्सियस पे 15 से 20 मिनट के लिए बेक किया है। लेकिन मैं इसको आपको निकाल के नहीं दिखाया क्योंकि उसमें मेरे से एक जल्दी में मिस्टेक हो गई थी कि मैंने नीचे उसमें बटर पेपर नहीं लगाया तो वो उसमें चिपक गया। तो आप जब अगर ओवन में बनाएं तो नीचे बेकिंग पेपर, बटर पेपर जो होता है वो डाल लीजिएगा, तो ओवन में भी परफेक्ट बन जाएगा, चिपकेगा नहीं। और फ्राइंग पैन नॉन स्टिक है तो बहुत बेहतर है। अगर दूसरा फ्राइंग पैन हो तो उसमें नीचे ऑयलिंग ज़्यादा कीजिएगा। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।